सीएफ मोटो साथ में जो है ना वो इस तरह की बाइक पे भी जा रहा है जो कि क्रूजर्स और क्लासिक लुक्स दे रहे हैं। और ये बाइक जो है ये भी काफ़ी यूनिक है। सीएफ मोटो ने कोई एक क्राइटेरिया नहीं बल्कि सारी जगह पे जो है ना अपना मार्केट जमाने की कोशिश की है। ये जो है 800 MT, ये इसके लुक्स और ये इन्होंने पूरी टूरिंग रेडी कर रखी है बाइक को। और ये बाइक जो है मुझे ऐसा लगता है सीएफ मोटो बहुत ज़्यादा काम कर रहा है मार्केट में आने के लिए। ये हमारा 700 MT जो कि काफ़ी यूनिक बाइक है। तो ये था आज का छोटा सा एक ओवरव्यू सीएफ मोटो के प्रोग्रेस के लेके।